दोस्त आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छा होंगे। देखिए आपका जो रेलवे टेक्नीशियन का आपका रिजल्ट आ गया, एसआई का रेलवे एसआई का रिजल्ट आ गया है। तो आप देख लीजिए कटअप क्या रहा है इस बार। जनरल का 75.9654 है, एससी का 68 है और एसटी का 67, ओबीसी का 73 है। उसी का देखिए ईडब्ल्यूएस का आपका ये 72 है। तो मेल में फीमेल में देखिए 69 है, एससी का 65 है, एसटी का 62 है, ओबीसी का 70 है और ईडब्ल्यूएस का 71 है और एक्स कितना 53 है। तो ये देखिए रेलवे एसआई का है जो रिजल्ट पीटी का जारी कर दिया है, अब जाकर चेक कर सकते हैं।